और एगो चीज देखबै छी, देखियो एमे कतेक फरल छै, जे एमे बांस लगबऽ पड़लै, मतलब धच्ची जकरा कहै छियै अपना सबके भाषा में, मिथिला के भाषा में धच्ची। कतेक आम फरल छै दिखाई अहाँ सबके, इम्हर से नहीं दिखाई, रुक जाओ, देखियो देखियो कतेक फरल छै, धच्ची लगबऽ पड़लै बांस के।